दोस्तों के साथ सफर को बढ़ाते हैं आगे। फिर ये घनी झाड़ियाँ और इस ऊंची टेकड़ी से होते हुए बड़े मुश्किल के साथ अपने डगमगाते कदमों से नीचे उतरते हैं। फिर इन ऊंचे पेड़ों और मुश्किलों से भरे रास्ते से पहुंच जाते हैं खूबसूरत पहाड़ियों वाले इलाके के बीच में। फिर इस गहरे पानी को पार करते हैं तो ये कैक्टस का पौधा नजर आता है जिसके लाल फल खाने में काफी अच्छे लगते हैं। तो निखिल सावधानी के साथ इन फलों को तोड़ता है और अब इन फलों को खाने के बाद वापस ऊपर जाना है, लेकिन दूसरे रास्ते से होते हुए। इसीलिए निखिल फौजी के बताए हुए रास्ते पर चलते हैं ऊपर की तरफ और बहुत देर तक इस ढलान वाले रास्ते पर चलने के बाद फाइनली पहुंच जाते हैं ऊपर। और फिर इस सारी थकान को दूर करने के लिए साथ में लाई हुई चाय पीते हैं। ये खूबसूरत पहाड़ियाँ, एक कप चाय और दोस्तों का साथ, ये होता है पहाड़ों में घूमने का मजा। तो आज के लिए बस इतना ही और ऐसे ही व्लॉग देखने के लिए अपने भाई को फॉलो करो।